हुए, जिसको लेकर आपको याद होगा, जिसमें डायएथिलीन जो ग्लाइकॉल था वो 48.6% पाया गया और इसी की वजह से बच्चों की मौत हो गई थी। लेकिन दूसरी तरफ भी आपको दिखाते हैं, क्योंकि ये जो फेहरिस्त है वो और ज्यादा बढ़ गई है। ये रिलीफ नाम से, यानी कि ये आपको लगता होगा कि अगर आप खांसी के लिए ले रहे हैं तो आपकी खांसी ठीक हो जाएगी, लेकिन ये भी जहरीला था। इसको लेकर जानकारी ये सामने आई है, डायएथिलीन ग्लाइकॉल जो इसमें है मिल गया है। इसके अलावा देखिए एक और कफ सिरप है जिसको बैन लगा दिया गया है, वो भी इस वक्त आपके टेलीविजन स्क्रीन पर है। इसका नाम है रेस्टी फ्रेश टीआर, जिसमें डायएथिलीन ग्लाइकॉल मिल गया है। और अब तक ये जहरीला कफ सिरप पीने से मध्य प्रदेश के साथ साथ राजस्थान में 19 बच्चों की मौत हो चुकी है। उसी के बाद एक जांच पड़ताल शुरू हुई। ऐसे कितने कफ सिरप हैं जिनको बताया तो जा रहा है कि आपकी खांसी ठीक कर देंगे, आपको बिल्कुल ठीक कर देंगे, आपको रिलीफ देंगे, लेकिन असल में आपके लिए जहर साबित हो रहे हैं। देखिए इधर मध्य प्रदेश में कफ सिरप से हुई बच्चों की मौत और डॉक्टर की गिरफ्तारी पर इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने सरकार और एजेंसियों पर बड़ा सवाल खड़ा कर दिया है। आईएमए का कहना यह है कि डॉक्टर को गिरफ्तार करना न सिर्फ जल्दबाजी है, बल्कि अधिकारियों और पुलिस ने कानून की सही जानकारी न होने के चलते बड़ा कदम उठा लिया है। आपको ये भी बताया, एसोसिएशन ने साफ किया कि असली दोषी दवा बनाने वाली कंपनी और निगरानी में नाकाम रही एजेंसियां है, न कि इलाज करने वाला डॉक्टर है। आईएमए का आरोप यह है कि जांच एजेंसियां अपनी नाकामी छिपाने के लिए डॉक्टर को बलि का बकरा बना रही है। संगठन ने डॉक्टर की रिहाई और मुआवजे की मांग करते हुए चेतावनी दे दी है कि डॉक्टरों को डराने या बदनाम करने की किसी भी कोशिश को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और अब इन सबसे भी सवाल ये है कि सिर्फ कफ सिरप की ही यहाँ पर जांच आखिर क्यों की जाए? क्या सिर्फ कफ सिरप नहीं जहर है क्या? क्या दूसरी दवाइयाँ जो हम और आप खा रहे हैं उनमें कोई गड़बड़ी नहीं हो सकती? क्या वो बिल्कुल ठीक है? बाकी दवाइयों पर फोकस आखिर क्यों नहीं किया जा रहा है? तमाम ऐसे सवाल जो इस वक्त पूछे जा रहे हैं, इस वक्त आपके टेलीविजन स्क्रीन पर है। देखिए, क्या दूसरी दवाइयों में गड़बड़ी नहीं हो सकती? क्या उनकी जाँच नहीं होनी चाहिए? बाकी दवाइयों पर इस बड़े मामले के सामने आने के बाद फोकस क्यों नहीं होना चाहिए? आदेश दे दिए हैं। आपको बताएं, नेशनल स्टेशन कॉमर्स की कफ सिरप पर उत्तर प्रदेश में भी रोक लगा दी गई है। सरकारी और निजी संस्थानों में दवा की सैंपलिंग के निर्देश दे दिए गए हैं। उत्तर प्रदेश के सभी ड्रग जो इंस्पेक्टर हैं उनको सरकारी और निजी संस्थानों से कफ सिरप के नमूने लेने को भी कह दिया गया है। साथ ही आपको ये भी बता दें, पूरे राज्य से दवा का सैंपल कलेक्ट कर लखनऊ की जो लेबोरेटरी है उसमें ये जांच होगी। इसको जांचा जाएगा कि इसमें जो चूंकि लोग इस्तेमाल कर रहे थे, अब अलग अलग जगहों पर आप देखेंगे